अस्सलामुअलैकुम। अख्तर अली शाह अपनी नई वीडियो के साथ हाजिर खिदमत है। जैसा कि हम पहले भी बता चुके हैं आपको कि हमारा मकसद फलों, सब्जियों और घरेलू नुस्खों के ज़रिए बीमारी का इलाज करना। वैसे तो हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला आप तमाम लोगों को सेहतमंद रखे। कोई शख्स भी नहीं चाहता कि मैं बीमार हूं, लेकिन बीमारी अल्लाह की तरफ से और शिफा भी मन जानिब अल्लाह ही है। तो हमारा मकसद ये है कि लोगों को अवेयर किया जाए कि घरेलू नुस्खों से या घरेलू टोटकों से आप अपनी बीमारी या तकलीफ का इलाज किस तरह मुमकिन बना सकते हैं। इसी बात को मद्देनजर रखते हुए आज हमने खांसी या कफ सिरप या खांसी का शरबत बनाने का एक तरीका आपके सामने रखा है। उसमें हम जो चीज़ें इस्तेमाल करते हैं वो सबसे पहले आपको दिखा दें। ये अदरक का पीस है। अदरक एक ऐसी सब्जी है कि जो हर घर में मौजूद होती है। ये अदरक बड़े काम आती है, यानी अगर अदरक के ऊपर बात करना चाहें तो काफ़ी टाइम लग जाएगा, लेकिन आज हम जो चीज़ बात करना चाहें अदरक से बनी हुई चीज़, अदरक के कुछ पीस हमने यहाँ पर काट के रखे हुए हैं। अब ये दोनों चीज़ें आप, ये एक अदरक आपके सामने मौजूद है और उसके साथ ही हमने ये रखा हुआ शहद की बोतल। अब तरीक़ेकार क्या है कि 50 तरीक़ेकार ये है कि 50 ग्राम अदरक आप लेंगे और उसके छोटे छोटे पीस जो मैंने आपको दिखाया इस तरह से काट लेंगे और काटने के बाद तकरीबन 200 ग्राम शहद लेकर एक बोतल में डालेंगे और उस बोतल में शहद के ये कटे हुए टुकड़े और अदरक के कटे हुए टुकड़े और शहद 200 ग्राम शहद मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद उसको आप इस तरह हिला लेंगे। 10 मिनट तक अगर इसको इस तरह हिलाएं और उसके बाद इसको किसी जगह पर भी रख दें। खांसी का शरबत तैयार है। खांसी बलगमी हो, खुश्क हो या काली खांसी हो या खांसी किसी भी तरह की हो, इस शरबत को सुबह शाम एक एक चम्मच 3 टाइम इस्तेमाल करने से आप हर तरह की खांसी से महफूज रह सकते हैं। मौसम चाहे कोई भी हो, आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। बड़ा, छोटा, बूढ़ा, बच्चा सब इसको इस्तेमाल कर सकते हैं और खांसी का बेहतरीन इलाज, बेहतरीन दवा कफ सिरप आप अपने घर में बना सकते हैं। दुआ है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से आप जहां रहें, जैसे जिस जगह भी रहें, खुश रहें और सेहतमंद रहें। चंद बातों का ख्याल हमेशा रखें। खाने से पहले बहुत अच्छी तरह से हाथ धो लें और खाने के बाद आधे घंटे तक पानी ना पिएं। तो ये आपकी सेहत के लिए बहुत ज़रूरी है। अपना ख्याल रखिएगा। वीडियो पसंद आए सब्सक्राइब कीजिएगा, कमेंट्स दीजिएगा और अपनी टिप्स बताइएगा। अल्लाह हाफिज।